ધોરાજી ખાતે હસનૈન એકેડેમીના મુસ્લિમ વિદ્યાર્થીઓ દ્વારા 15મી ઓગસ્ટની આન બાન અને શાન સાથે હર્ષોલ્લાસ ઘેર ઉજવણી કરવામાં આવી હતી. ધોરાજી શહેરમાં આવેલ હસનૈન એકેડેમી દ્વારા આજ આજરોજ 77મા સ્વતંત્રતા દિવસની ઉજવણી કરવામાં આવી હતી અને ધ્વજવંદન કરવામાં આવ્યું હતું. વિદ્યાર્થી દ્વારા સ્વતંત્ર પર્વની ઉજવણી કરવામાં આવી હતી. વિદ્યાર્થીઓએ સ્વતંત્ર પર્વની આન બાન અને શાનથી તિરંગો ફરકાવી ઉજવણી કરી હતી. રાષ્ટ્રગીતો ખૂબ જ મોહક અને અદભુત રીતે ગાવામાં આવ્યા હતા તો સ્વાતંત્ર્ય પર્વની ઉજવણીના ભાગરૂપે હસનૈન એકેડેમીના વિદ્યાર્થીઓ અને ઉસ્તાદ ખાસ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા વધુમાં હસનૈન પ્રિન્સિપાલ હસનૈન એકેડેમીના મુફ્તી અનવર રઝા મિઝબાહી કારી ઇમરાન સાહબ हाफिज रज़ा कि स्वतंत्र पर्व मेरा नाम मोहम्मद अनवर राही है मैं हसनैन अकेडमी का प्रिंसिपल हूँ आज पंद्रह अगस्त है हम सब इस हमारे जितने स्टूडेंट्स हैं सब जमा हुए यहाँ पर हमने हिंदुस्तान की आज़ादी को का जश्न मनाया झंडे फहराए हिंदुस्तान का तराना पढ़ा गया और बच्चों को हिंदुस्तान की आज़ादी कैसे मिली और किस तरीके से मिली हमारे बुज़ुर्गों ने और हमारे मुजाहिदीन ने इस आज़ादी में किस तरीके से हिस्सा लिया वो सारा कुछ बताया गया और बच्चों में बेदारी लाने के लिए आज़ादी की तारीख उन्हें बताने के लिए एक अभी मुख्तसर प्रोग्राम भी रखा गया है जिसमें बच्चे ही शिरकत करेंगे वही उसमें जंग आज़ादी के हवाले से तमाम मुजाहिदीन की और जिन लोगों ने उसमें बढ़ जा करके हिस्सा लिया था उनकी तारीख़ें बयान की जाएंगी और बच्चों को जागरूक किया जाएगा उन्हें हिंदुस्तान के हवाले से हिंदुस्तान की तारीख के हवाले से और कैसे हिंदुस्तान को आगे बढ़ाना है हमें किस तरीके से आगे बढ़ना है और हिंदुस्तान को कैसे और तामीर तरक्की की तरफ ले जाना है ये बच्चों को बताया जाएगा तो आज इसीलिए सारे बच्चे सारे इस सभी लोग यहाँ जमा हुए हैं इन शबार का आज हम आज़ादी का जश्न पूरे शान शौकत के साथ मनाएंगे और हमेशा ये दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला हमारे इस मुल्क हिंदुस्तान को हमेशा सादो आबाद रखे हमेशा इसको तामीर तरक्की की नई ज़िनों पर चढ़ने की तौफीक अता फरमाए और हमारे मुल्क में भाईचारगी अमन शांति